सब्सक्राइब कीजिए डार्क विकी चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। हेलो दोस्तों, ये वीडियो ड्रैगन वार स्ट्रॉन्ग गेमिंग कीबोर्ड एंड एलईडी गेमिंग माउस का रिव्यू है। आज हम इस वीडियो में गेमिंग कीबोर्ड और माउस का रिव्यू करेंगे। तो सबसे पहले हम इसकी अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। और यहाँ पे हमारे पास है बॉक्स। अगर आप इसकी प्रिंटिंग देखें तो बहुत ही अच्छी है। राइट साइड में आपको माउस के कुछ फीचर्स शो हो रहे होंगे, जैसे कि 6 बटन है माउस में और 3200 DPI USB, मतलब आप अपने कंप्यूटर में सिर्फ USB कनेक्ट कीजिए केबल को और ये काम करने लग जाएंगे। तो अब हम देखते हैं बॉक्स के अंदर क्या है। बॉक्स के अंदर एक CD ड्राइव है, जिसकी मदद से आप अपने सिस्टम में इंस्टॉल कर सकेंगे इसके ड्राइवर। और ये हमें एडिशनल कुछ बटन मिले हैं ताकि टूट जाए या कहीं खो जाए बटन तो आप अलग से लगा सकें। तो ये मैंने फ्लिपकार्ट से ऑर्डर किया है। अमेज़ॉन में अभी इसकी प्राइस कम है थोड़ी, तो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से बाय कर सकते हैं इसको। माउस सबसे अच्छी चीज़ इन दोनों में मुझे लगी माउस में आपको 6 बटन मिलेंगे और आप यहां पे 600 से लेके 3200 तक DPI सेट कर सकते हैं। पीछे की तरफ बहुत ही शानदार है माउस, लाइक गेमिंग माउस। ये पीछे की तरफ लाइट है और इसका वायर बहुत ही मजबूत है ताकि वो कहीं टूट ना जाए। तो इसको अच्छे से डिज़ाइन किया गया है। तो अब देख लीजिए, LED लाइट बहुत ही कूल लग रही है माउस में। आप DPI वाले बटन को प्रेस करेंगे तो ये चेंज हो जाएंगी, रेड, ब्लू, ऐसे चेंज होती रहती है। तो नाइट के टाइम में ये बहुत कूल लगती हैं। और आपको यहाँ मिलता है USB गोल्ड प्लेटेड। बस आपको इनको चलाने के लिए USB कनेक्ट करना होगा। अब बात करते हैं कीबोर्ड की। कीबोर्ड मुझे ज़्यादा अच्छा खास नहीं लगा, बट बजट को देखते हुए ठीक है। आपको इसमें कुछ शॉर्टकट की भी मिलेंगी, जैसे नेक्स्ट, वीडियो या ऑडियो की आवाज़ कम या ज़्यादा करना, यहाँ पे जैसे अपना ईमेल चेक करना है, होम पे जाना है, ऐसी कुछ एक्स्ट्रा शॉर्टकट की मिलेंगी। तो मेरे हिसाब से इतनी प्राइस में ये बेस्ट है। तो मैंने ये फ्लिपकार्ट से 1000 रुपये में मंगवाया था। अब 1000 रुपये में आप क्या अचीव कर सकते हैं, इसकी बिल्ड क्वालिटी देखते हुए, इसकी वायरिंग की क्वालिटी देखते हुए, गोल्ड प्लेटेड हैं और भी कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स हैं जैसे माउस में DPI सेट करना। तो बस यार, आज के लिए बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम एक लैपटॉप का रिव्यू करेंगे। तो तब तक के लिए गुड बाय। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब, लाइक जरूर करना।